फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi 13C एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर के साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले मोबाइल फ़ोन में आपका ये फाइल का ऐप होता है। इस फाइल के ऐप को ओपन कर लेना है। इसमें आपको ना नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सिस्टम ऐप लिखा है ना, इसे सिलेक्ट करना है। इस पेज में आप नीचे आएंगे तो आपको ये एंड्रॉइड सिस्टम इसे सिलेक्ट कर लेना है। अब आपको इस वाले पेज में स्टोरेज का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको क्लियर कैच का ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। ये पेज आएगा, इसे ओके करना है तो आपका कैच के सामने डेटा ये 0 हो जाता है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन में आपका जो स्पीकर है ना, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो ध्यान रखिएगा, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, ये जो तरीके मैंने आपको बताए इन सभी तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए इन सभी तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है ना, तो आपको करना क्या है, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर ना, सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना मोबाइल फोन वहां पे आपको दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसके कारण आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। तो दोस्तों ये आपका लास्ट ऑप्शन बचता है। ठीक है,